आप लोगों ने मेरी मिनी व्लॉग में देखा होगा, मैं अक्सर सवाना के पार्सल्स रिसीव करती हूँ बट कभी भी अनबॉक्सिंग वीडियो अपलोड नहीं किया। क्या है ना, मैं बड़ी लेज़ी हूँ। ये शर्ट यकीन मानो तुम्हें पिक्चर और वीडियोस में जितनी भी अच्छी लग रही होगी ना, रियलिटी में उससे भी ज़्यादा सुंदर थी। बट पहनने के बाद मुझे बहुत अनईज़ी फील हो रहा था। कलाई पे रबड़ थी और टक इन करने के बाद भी बहुत ज़्यादा टाइट हो रहा था। हाथ उठाने में भी मुझे थोड़ा सा अनईज़ी फील हो रहा था। सो आई जस्ट रिटर्न इट बट रियली इट वॉज सो प्रिटी। कॉमेंट में बताओ तुम्हें कैसा लगा।